Havells Easy Cooking Delights। अब आज हम एक ऐसी चीज बनाएंगे जो वेजिटेरियंस के लिए स्पेशल है, बिसीबेलेभात। अब बिसीबेलेभात के लिए पहली चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है सांबार पाउडर। और सांबार पाउडर हम बनाएंगे हमारे हैवेल्स प्रीमियम मिक्सर ग्राइंडर में। इसका जार स्टेनलेस स्टील का बनाया गया है, विच इज एक्सट्रीमली हाइजीनिक, और इसके अंदर जो ब्लेड्स है वो SS304 के हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। कड़ी पत्ता, धनिया सीड, ब्लैक पेपर, राई, मस्टर्ड सीड, हल्दी, जीरा सीड्स। मुझे ये कॉन्सेप्ट बहुत ही पसंद आता है कि घर पे मसाले बनाओ। ट्राई एंड फॉलो योर ग्रैंड मॉम्स रेसिपीज। मेथी के दाने, डेसिकेटेड कोकोनट, तीखी सूखी लाल मिर्ची। इसको हम ग्राइंड करने वाले हैं हमारे हैवेल्स प्रीमियम मिक्सर ग्राइंडर में। पल्स करेंगे थोड़ा और फिर ऑन करेंगे। और इसका ये ट्रांसपेरेंट कवर, यू कैन सी एग्जैक्टली व्हाट्स हैपनिंग विथ योर डिश। सांबार पाउडर तैयार है। हम बनाने वाले हैं बिसीबेलेभात। एंड एंटर हैवेल्स मैक्स कुक 1.8 लीटर, जो है हमारा राइस कुकर और स्टीमर। इसमें दो मोड्स आते हैं, कुक एंड वार्म। तो जब आपका खाना पक जाए आप उसको गर्म भी रख सकते हैं। डालेंगे थोड़ा शुद्ध देसी घी, और जो भी आप इसके अंदर डालेंगे चिपकेगा नहीं, बिकॉज दिस इज मेड विद अ स्पेशल नॉन स्टिक इंटीरियर। डालेंगे थोड़ा राई, और इसमें डालेंगे प्याज, गाजर, फ्रेंच बीन्स, आलू, मटर, चावल जो मैंने भिगो कर रखा है, तूर की दाल। ये हो गया खिचड़ी का बेस। अच्छी तरह से मिक्स कीजिए, और इसमें ऐड करेंगे थोड़े सीजनिंग, टैमरिंड प्यूरे, स्वीट एंड सावर बैलेंस करने के लिए गुड़, फ्रेश नारियल ग्रेटेड, हल्दी, काफी सारा नमक। इसको मिक्स कर दीजिए, और ये हमारे बिसीबेलेभात को कवर करेंगे पानी के साथ। और अब इसमें डालेंगे हमारा स्पेशल सांबार पाउडर, होममेड। ऑल वी हैव टू डू, शट द राइस कुकर। मेरा बिसीबेलेभात रेडी है, क्योंकि ये कुक से वार्म तक ऑटोमेटिकली गया उसके सेल्फ टाइमर के साथ। ये एक हेल्दी और फन मील है आप सब वेजी लोगों के लिए। कड़ी पत्ता गार्निश। ये है हमारा वेजी स्पेशल बिसीबेलेभात, मेड विथ हैवेल्स मैक्स कुक 1.8 लीटर राइस कुकर। Such delightful recipes, log in and subscribe to Havells YouTube channel www.youtube.com/user/HavellsIndia.